हाय फ्रेंड्स, मयूर पटेल, मयूर मोटर्स बायर गुजरात इंडिया। SX4 डीजल कार है फ्रेंड्स। कस्टमर कंप्लेन है, शॉप पे रखा गाड़ी और उसके बाद जब स्टार्ट किया तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो इंजन का पूरा लाइट आ रहा है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। गाड़ी को करते हैं सेल्फ भी सही से लग रहा है, ओनली ये लाइट ब्लिंक हो रहा है, आप देख सकते हो। इग्निशन ऑफ, इग्निशन ऑन। तो अभी लाइट स्टॉप है, थोड़ी देर के बाद ब्लिंक करेगा। फ्यूल पंप मोटर का भी नॉइस आ रहा है पीछे से। मैं आपको दिखाता हूँ जो क्या प्रश्न है। छतरी करो, स्टार्ट करो। इंजन के अंदर फ्रेंड्स जो नॉर्मली चेक करना है वो सही है। लगाओ सेल्फ। ओके, बैटरी सर परफेक्ट, डीजल भी आ रहा है। तो फ्रेंड्स ये है ना, जो ये लाइट, ये पुरानी गाड़ियों के अंदर इमोबिलाइजर का लाइट है जो ब्लिंक कर रहा है। यानी कि इसका जो की कोड है वो अनमैच है, तभी ये लाइट ब्लिंक करेगा। अभी की गाड़ियों के अंदर उसका इमोबिलाइजर का लाइट अलग से आ गया है। पहले की गाड़ी के अंदर वो ये सेट इसके अंदर ही था। तो ये सेटिंग वाला लाइट है, जब तक ब्लिंक करेगा तब तक गाड़ी स्टार्ट होने वाला नहीं है। तो सबसे पहले क्या चेक करना है, इस गाड़ी के अंदर चाबी के अंदर जो एक चिप्स रहता है वो है ही नहीं फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। यहाँ पे ये गिर गया है। सुबह में गाड़ी स्टार्ट किया, कस्टमर उसके शॉप पे लेके आए और यहाँ पे खड़ी करने के बाद स्टार्ट किया तो अभी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो मैंने आके चेक किया तो फ्रेंड्स इसका चिप्स ही निकल चुका है। अभी कस्टमर से पूछते हैं ये चाबी कहाँ रखा था, क्या है उसके बारे में। तो फ्रेंड्स आपने ये चाबी कहाँ पे रखा था? जेब में। अच्छा, तो जेब के अंदर देखो, शायद कुछ मिला आपको। मिल गया जेब में से। तो फ्रेंड्स इस तरीके का रहता है, ये उसका लॉक है और ये उसका आईडी है। ये जब तक मैच नहीं होगा तब तक गाड़ी स्टार्ट होने वाला नहीं है। तब ये डाल के गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आप भी चेक कर सकते हो, चाबी जहाँ पे रखते हैं लॉकर में या गाड़ी के ड्रॉवर में या अपने जेब में, तो इस तरीके का आईडी रहता है। तो ये आईडी इसके अंदर डालते हैं और उसके बाद में चेक करते हैं। तो फ्रेंड्स चिप्स आईडी को लगा दिया है परफेक्टली। इस तरीके का चिप्स उसके ऊपर लगा रहता है और सही से इसको फिटिंग कर देंगे। परफेक्ट फिटिंग हो चुका है फ्रेंड्स चाबी का। इस जगह पे था वो चिप्स। अब गाड़ी करते हैं स्टार्ट। इग्निशन ऑन। ये लाइट अभी ब्लिंक नहीं करेगा फ्रेंड्स। इग्निशन ऑफ, इग्निशन ऑन। अभी लाइट परफेक्ट हो चुका है। अभी सेल्फ लगाएंगे, सीधा गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा। तो ये लाइट भी चला जा रहा है। तो फ्रेंड्स ये लाइट 2 बजे से आता है। इंजन का कुछ काम वगैरह मेंटेनेंस रहेगा तभी आएगा, और वो सर्विस सेंटर को दिखाने के लिए माल फ्लंक्स हो रहा है। और जब ब्लिंक करेगा जब इग्निशन ऑन पे, तो उसका मतलब है कि नॉट मैच। इंजन ऑफ, इग्निशन ऑन। अभी ब्लिंक नहीं कर रहा है। ठीक है, ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। कुछ भी स्कैन लगाने के बाद जो प्रॉब्लम रहेगा तो लाइट भी चला जाएगा। लेकिन जो ब्लिंक कर रहा था वो अनमैच की था, इसके लिए। तो परफेक्ट SX4।